अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, हर बीमारी परेशानी से दूर होंगे और आप अपने वर्ष के साथ खुश होंगे। फ्रेंड्स, हैप्पी न्यू ईयर 2019 टू ऑल माय व्यूअर्स। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मेरे फिंच और बजीज का प्रोग्रेस कैसा रहा। तो चलिए देखते हैं प्रोग्रेस। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अगर पसंद आए तो पसंद नहीं आए डिसलाइक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में एक बेल आइकन आएगा, उसे भी पुश कीजिए, दबा दीजिए फ्रेंड्स। तो चलिए प्रोग्रेस देखते हैं। तो फ्रेंड्स, हम पहले मेरे ऑरेंज प्रेस्टेड के पेयर का प्रोग्रेस देखते हैं। अरे वाह, माशाल्लाह से अभी तो 4 अंडे हैं। फ्रेंड्स, अगली वीडियो होगा कि अंडे फर्टाइल अनफर्टाइल के बारे में। तो चलिए दूसरे फिंच के प्रोग्रेस देखते हैं। आखिरी में ऑस्ट्रेलियन का देखेंगे। माशाल्लाह, यहाँ पे तो है बच्चे, तो उम्मीद करते हैं वीडियो जब ये बच्चे जल्दी बड़े हो जाएंगे। तो मेरा ख्याल से कल रात को निकला होगा। यहाँ भी फ्रेंड्स, चलिए बजीज क्या देखते हैं। तो ये प्यार मेरे ज़ीब्रा फिंच के हैं। जैसा कि आपको पिछली प्रोग्रेस में बताया था कि ये पिछली वीडियो में आपने इस प्यार के अंडे देखे थे, एग्स। तो इस वीडियो में आपने माशाल्लाह से बच्चे भी देखे। तो चलिए ऑस्ट्रेलियन के देखते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरे किंग साइज का पेयर है। ये स्काई ब्लू मेरे ख्याल से। और माशाल्लाह से ऑस्ट्रेलियन ने भी 2 अंडे दे दिया है। उम्मीद करते हैं कि ये जल्दी से जल्दी बच्चे निकालेगा तो आपको वीडियो बनाएंगे। चलिए अल्लाह हाफिज़।